નમસ્કાર ધોરણ 10 ના વહાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો આજે આપણે આ વિડિયો લેક્ચર ની અંદર તમારું હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર 10 નો છે જીને કી કલા એમનું સંપૂર્ણ સ્વાધ્યાયનું સોલ્યુશન આ વિડિયો લેક્ચર માં જોવાનું છે તો ચાલો મિત્રો શરૂઆત કરીએ તે પહેલા જ્ઞાન એકલી વાત કરી દઈએ નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સ ની અંદર એક પ્લેલિસ્ટ ની લિંક આપેલી છે ત્યાંથી તમે હિન્દી વિષયના અન્ય स्वाध्याय सोल्यूशन मेरी सको जो ये प्रश्न पहले निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्प में से सही विकल्प चुनकर उत्तर लिखिए जमा पहलू मनुष्य जीवन को किस काम में लाया जाना चाहिए तेमा हसी खुशी में बिताने आदमी ज्यादा धार्मिक फिलोसोफर और सदाचारी लगता है ऐसा लोग कब समझते हैं जब वह बूझे दिल हो त્યાર પછી ત્રીજો છે લેખક કે મતા અનુસાર જીવન કે સમસ્યાઓ કો કિસ પ્રજાને ઠીક સમજા થા તો ચીની પ્રજાને બીજો છે નિમ્ન લિખિત પ્રશ્નો કે એક એક વાક્ય મે ઉત્તર દીજીએ જમા બelhu જીવન કે સબસે બડી બુદ્ધિ કેસે સુલ જાય જાય તો જીવન કે સબસે બડી બુદ્ધિ હસી ખુશી સુલ જાય જાય બીજો જીવન કે સમસ્યા કો કિસને ઠીક સમજા થા તો જીવન કે સમસ્યા કો ચીની લોકોને ઠીક સમજા થા दुनिया में सबसे ज्यादा बुद्धिमान कौन है तो दुनिया में सबसे बड़ा बुद्धिमान वह है जो सबसे ज्यादा खुश रहता है प्रश्न त्री जो प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्य में लिखे जमा पहलू प्रसन्न रहने की कला क्या है खुश और आनंद के माहौल में तो हर व्यक्ति खुश रह सकता है लेकिन जो व्यक्ति दुख के माहौल में खुद को और दूसरों को खुश रख सके उसी ने सही से प्रसन्न रहने की कला सीख ली है खुद को और दूसरों को खुश रखना ही प्रसन्न रहने की कला है बीजू खुश रहना केवल एक जरूरत नहीं एक नैतिक उत्तरदायित्व भी है वो कैसे तो मनुष्य के सुख दुख का प्रभाव दूसरे व्यक्ति पर भी पड़ता है यदि हमारे चेहरे पर खुशी है तो दूसरे भी हमें देख खुश होंगे और अगर हम दुखी है तो वे भी दुखी हो जाएंगे इसीलिए सबको प्रसन्न रखने के लिए हमारा नैतिक उत्तरदायित्व तो है कि हम खुश रहें तृजू हमारी खुशी हमें कब खुश नहीं कर सकती तो जब अगर हमारी चारों तरफ उदास चेहरे जमा हो तो हमारी खुशी भी हमें खुश नहीं कर सकती इसलिए अगर हमें खुश रहना है तो हमें दूसरों को भी खुश रहना सिखाना होगा निम्नलिखित प्रश्नों के सविस्तर उत्तर लिखिए जमा पहलू आदमी का जीवन उसकी अपनी व्यक्तिगत जायदाद क्यों नहीं है तो आदमी का जीवन उसकी अपनी व्यक्तिगत जायदाद नहीं है क्योंकि हमें जो भी कह जो भी हम जो भी करते हैं वह सिर्फ हम तक सीमित नहीं रहता और उसका प्रभाव दूसरों पर भी पड़ता है हम एक दूसरे से बंधे हैं तो जो दूसरे करते हैं उसका प्रभाव हम पर भी पड़ता है अगर कोई दूसरा हमारी खुशी में शामिल होगा तो ही हम हमारी खुशी को महसूस कर पाएंगे अगर हमारे आसपास का माहौल उदासी भरा होगा तो हम भी खुश नहीं रह पाएंगे बीजू जे हम बुझे हुए दिल और सूखे हुए चेहरे के साथ कहाँ स्थान नहीं प्राप्त कर सकते तो हम बुझे हुए दिल और सूखे हुए चेहरे के साथ प्रकृति के हाथों से खींचे गए चित्र के में स्थान नहीं प्राप्त कर सकते कुदरत ने अपने सीमें खुशी खुशियों को चमकते और हंसते खेलते बंद सितारे सूरज नदियाँ, फूलों पेड़ों और पंछियों के गीतों को स्थान दिया है प्रकृति में चमकते हरदम चेहरे वाले चित्र ही सज सकते हैं ऐसे ही हमारा हाँ सूखा और मुरझाया हुआ चेहरा नहीं समा सकता हम आप अपने कृत कर्तुवाचक संज्ञा बनावा से कला तो कलाकार नीति तो नीतिज्ञ बात तो बातूनी दिल तो दिलदार सदाचार तो सदाचारी संगीत तो संगीतकार नृत्य तो नर्तक विशेष विशेषण बनावा से संसार तो संसारी विश्वास तो विश्वासनीय प्रतिबिंब तो प्रतिबिंबित प्राकृति तो प्राकृतिक સમય તો તો સામયિક અંશ આંશિક ભાવવાચક પ્રસન્નતા સરળ તો સરળતા બળા તો ખુશ તો તો ખુશી ઉદાસ ઉદાસી બહુ બહુતાયત અને આદમી તો આદમીયત તો મિત્રો આ હતું સંપૂર્ણ એટલે સંપૂર્ણ સ્વાધ્યનું સોલ્યુશન ફરી મળીશું નેક્સ્ટ વિડીયો લેક્ચરમાં ત્યાં સુધી આવજો જય હિન્દ જય ભારત